नाज़रीन, जैसा कि आप ये देखेंगे यहाँ पे एक्सकवेशन हो रही है। ये दो ट्रेनें जो हैं एक्सकवेटर्स सॉरी दो जो हैं वो लगे हुए हैं और इस पर काम जारी है। बरवा प्रोजेक्ट यूसीसी कतर में एक्सकवेशन कर रहे हैं। वैसे एक्सकवेशन तो ये नहीं है, ये तो चिपिंग है। हवा भी यहाँ पर तेज़ चल रही है। ये नाज़रीन चिपिंग है और ये काफ़ी हैवी चिपिंग है क्योंकि यहाँ पे ये स्टोन है, बड़े बड़े पत्थर हैं, पथरीली ज़मीन है। इसके लिए ये आपके सामने दो मशीन्स जो हैं वो काम कर रही हैं। अभी वो भाई साहब जो हैं वो उसको ऑयल कर रहे हैं। कतर बरवा प्रोजेक्ट उम्मीद करता हूँ नाज़रीन आपको वीडियो ज़रूर पसंद आई होगी। चैनल ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए, अपने के साथ शेयर कीजिए, लाइक कीजिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग।